हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमिताभ पुत्र। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल कार एंड टेक्निकल न्यूज़ पर। और आज मैं यहाँ पर दिखाने वालों की यहाँ पर देख सकते हो, ये है PCI SSD 256 GB का और ये है M.2 SSD 500 GB का। आप अच्छे से देखो यहाँ पर। तो आज मैं यहाँ पर एक लैपटॉप में इस M.2 SSD 500 GB SSD को इंस्टॉल वाला हूँ। पहले आपको लैपटॉप में देखना पड़ेगा कि आपको लैपटॉप में M.2 स्लॉट है कि नहीं। अगर है तो आप इस SSD को इस लैपटॉप में इंस्टॉल कर सकते हो। अगर नहीं है तो यहाँ पर देखो, ये PCI SSD है। इस SSD को आप आपका हार्ड डिस्क को निकाल के इस SSD को इंपोर्ट कर सकते हो। ये 500 GB का भी मिलता है, 1 TB का भी मिलता है, मगर मेरे पास 256 GB का है, यहाँ पर स्टॉक में है। तो आज मैं यहाँ पर एक आसूस लैपटॉप में इस M.2 500 GB का WD का इस SSD को इंस्टॉल करके आपको दिखाने वाला हूँ। और इस SSD इंस्टॉल करने से पहले उस लैपटॉप में जो विंडोज़ है नॉर्मल हार्ड डिस्क में, वो विंडोज़ कितना टाइम में वो ऑन होता है। और ये SSD इंस्टॉल करने के बाद मैं दिखाता हूँ कि उस लैपटॉप में जो विंडोज़ है ना, वो विंडोज़ कितना फास्ट में ऑन हो जाता है। और एक बात, अगर आप इस M.2 SSD को आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप में इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पर जो विंडोज़ आप इंस्टॉल करते हो ना, विंडोज़ को क्लोन मत करवाइए। तो विंडोज़ को क्लोन करने से ज़्यादा स्पीड आपको नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको, अगर आपके पास कोई ओरिजिनल विंडोज़ है तो उस विंडोज़ का प्रोडक्ट की आप देख सकते हो। मेरा ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो है कि विंडोज़ का प्रोडक्ट की आप कैसे देख सकते हो। और बाद में Windows 10 पायरेटेड वर्जन इंस्टॉल करने के बाद आप उस प्रोडक्ट की को इंपोर्ट करो और जेन्युइन जैसा हो जाएगा। तो आज मैं यहाँ पर इस SSD को इंस्टॉल और इस SSD में Windows 10 को इंस्टॉल करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो सारा कुछ मैं यहाँ पर आसानी से दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, तो आइए स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स आज मैं यहाँ पर दिखाया कि आप कैसे, अगर आपके पास कोई लैपटॉप या डेस्कटॉप है, अगर उस मदरबोर्ड में M.2 स्लॉट है SSD लगाने का, तो आप M.2 SSD इनपुट कर सकते हो। अगर नहीं है तो आप PCI SSD भी इंस्टॉल कर सकते हो। आपका हार्ड डिस्क को निकाल के आप इंस्टॉल कर सकते हो। अगर डेस्कटॉप है तो हार्ड डिस्क को निकालने का कोई जरूरत नहीं, आप डेस्कटॉप में हार्ड डिस्क या SSD दोनों को भी एक साथ यूज़ कर सकते हो। और SSD को आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप में इंस्टॉल करने के बाद आपका विंडोज़ को क्लोन मत करो भाई, बहुत ही स्लो हो जाएगा। SSD का जितना स्पीड है ना वो स्पीड आपको नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको फिर से उस SSD में फिर से एक पायरेटेड विंडोज़ को इंस्टॉल करो। उसके बाद आपका जेन्युइन जो विंडोज़ है ना उसका प्रोडक्ट की आप देख सकते हो, उसका प्रोडक्ट की वहाँ पर इंपोर्ट कर दो, हो जाएगा, वो जेन्युइन हो जाएगा। तो अगर इस वीडियो को अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, फिर दोस्तों जरूर शेयर करना। अगर आपका कोई सवाल है इस वीडियो को लेके तो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बोल सकते हो। अगर इस चैनल काइंड टेक न्यूज़ का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह का नॉलेज वीडियो पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, क्योंकि मेरा नया वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पास पहुंच जाएगा। तो आज चलते और मिलते हैं बहुत जल्द कोई नया वाला वीडियो में। तो टुडेज ओके, टेक केयर, गुड बाय, टाटा, थैंक यू।